प्रतापगढ़ में लगातार हो रही तेज बारिश के चलते प्रशासन अब सतर्क नजर आ रहा है। बरसात से हो रही घटनाओं को ध्यान में रखते हुए पुलिस अधीक्षक प्रतापगढ़ अभिषेक सिंह के द्वारा प्रतापगढ़ के सभी पुलिस अधिकारियों को यह निर्देश दिया गया कि वे सभी अपने अपने थाना क्षेत्रों में जाकर गांव के कच्चे मकानों में रहने वाले ग्रामवासियों को गांव के पंचायत भवन, विद्यालय अथवा पक्के मकान में पहुंचाए, जिससे कि वे लोग सुरक्षित रह सके।